और ये है चैनल की ओनर हेलो मिसेस प्रेमा जोशी। वेलकम है आपका मेरे चैनल पर। तो आज का ब्लॉग पूरा हमारा टाइगर फॉल के ऊपर होने वाला है, तो बने रहिएगा। और 3 मई के मेले के ऊपर भी होने वाला है। तो चलिए, ये देखिए कितनी सुंदर लोकेशन है, आप भी यहाँ पे विजिट करने ज़रूर आइएगा। आगे को जा। बैक किया हुआ है, ये फ्रंट है। बैक ये देखिए कितने सुंदर फूल। हम लोग तैयार व्यार होके चल दिए हैं आज अपनी मंजिल की तरफ। और देखो कितनी सुंदर फूलों से कितनी खूबसूरत वादी है। पूरे रास्ते में फूल ही फूल है, बहुत ही सुंदर लग ये रहा है। पूरा हमारा होम स्टे है, पूरी फ्लावर्स से भरी पड़ी है यहाँ की जो लैंड है। और जस्ट इसके पीछे ही इनका कैंपिंग साइट भी है। ये देखो, ये यहाँ पे सारे कैंप्स लगते हैं। अभी फ़िलहाल एक ही कैंप लगा हुआ है बिकॉज़ अभी कोई है नहीं। तो जब भी कैंपिंग के लिए आते तो यहाँ पे कम से कम 4 से 5 कैंप लगते हैं। और वहाँ खड़ी है हमारी गाड़ी, वो देखो। हमारी पार्टी की टीम, हम जा रहे हैं अपनी टीम के पास।